वालेकुम। ये पीसी भी हमारे पास आई हैं तो लिया से, ये मोइज़ वालों ने भेजी हैं, तो इसे खोलते हैं। अब खोलें, अब इसे खोलें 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 खोलोगी। हाँ जी, इनकी गिनती करें ज़रा आप, कितनी है ये? इधर रखिए, लाए लाए, ये लीजिए आप, इधर गिनती इनकी। एक मिनट, कैमरा ओपन करें ज़रा। हाँ जी, रखें, कितनी होगी जी? 2 सर। अच्छा जी। सर 3। अच्छा जी। 4। जी 5। 6। जल्दी जल्दी ज़रा जल्दी, टाइम ज़्यादा हो रहा है। 7। 7 हो गई। और ये 8। 8। ये 8 पीसीबी उन्होंने भेजी हैं हमें रिपेयरिंग करने के लिए। तो अब ये करते हैं रिपेयरिंग इन पीसीबी की हम 8 की। तो अभी आपको दिखाते हैं, 1 नंबर से शुरू करते हैं हम। तो इनमें देखें कौन कौन सी है जी। हायर वाली हैं ज़्यादा, और अल्ट्रॉन वाली हैं। कौन कौन सी हैं? सर ये हायर हायर वाली। की हाँ आ गई। सर नया ये मॉडल पुराना मॉडल ठीक सर हो ये गया, और सर ये अल्ट्रॉन वाली है। ठीक हो गया। सर ये 2 टन की अल्ट्रॉन वाली। अल्ट्रॉन 2 टन की, और सर ये भी हायर की ठीक है जी। अब इसे करते हैं, अब रिपेयरिंग शुरू करते हैं अब इसकी। तो जाते हैं जी लेके इसे उधर। कोई भी एक उठा लें, कोई मसला नहीं, जो मर्जी उठा लें, जितनी जो मर्जी उठा लें। ये एक जी लाइन जनाब, खोले खोले, हिम्मत मत जरा स्पीड से खोलें। लो, ये पीसीबी आई है हमारे पास रिपेयरिंग के लिए। अब इसको शुरू करते हैं हम, इसकी रिपेयरिंग अभी। तो देखते हैं इसमें क्या है। सबसे पहले इसकी पढ़ते हैं, इसमें क्या लिख के भेजा उन्होंने। तो इसमें E5 का एरर बताया जी उन्होंने कि E5 एरर है। तो जैसा कि E5 का एरर आपको पता है कि इसमें कम्युनिकेशन एरर होता है। कम्युनिकेशन का मकसद ये होता है कि यहाँ पे अगर पीसीबी डेड है, कम्युनिकेशन नहीं हो रही किसी बिना पे, या इसका अब APM ख़राब है या कुछ ही शॉर्ट है, तो E5 के एरर में ये पीसीबी चली जाती है। ये वाली पीसीबी आपको पता है कि ये काफ़ी ज़्यादा ब्रांड इस्तेमाल कर रहे हैं। डॉलन्स का रहा है, पेल का रहा है, चंगोरूबा का रहा है, कैलमुड का रहा है। काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली पीसीबी E5 के एरर में है। तो यहाँ से ये मुझे महसूस हो रही है जैसे कि डैमेज हुई हुई है। देखें अब यहाँ से आपको भी शायद नज़र आ रही होगी, ये डैमेज हुई हुई है, थोड़ी सी हीट हुई हुई है। तो देख लेते हैं अब क्या मसला है इसको। और ये देखें इधर से भी ये इसमें मसला है, यहाँ से भी। तो यहाँ से या कोई पानी वगैरह गिरा या किसी वजह से यहाँ से भी ये देखें। ये अक्सर यहाँ से ये जो चीज़ें होती हैं, ये जो हुई हुई है ये मसला, ये उस वक्त होता है जब यहाँ पे इसके रिजल्ट वगैरह छिपकली या कोई और चीज़ ऐसी अंदर इसमें आ जाए, तब ये सिलसिला आता है, इसमें होता है अक्सर ये केस आते हैं। तो इस पीसीबी के वीडियो के तवसत से आपसे एक और बात शेयर करना चाहता हूँ कि मैंने एक फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स तैयार कर दी है आपके लिए, जो हर पीसीबी का आप काम कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये नंबर पे मुझे कॉल करें और कोर्स ले लें। ये उन मेरे भाइयों के लिए है जो भाई पीसीबी का रिपेयरिंग का काम सीखने का शौक रखते हैं, और उनकी शॉपें हैं, फ्रिज एसी का काम करते हैं, लेकिन उनको बड़ी टेंशन होती है काम की। तो मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट लॉन्च कर दिया है, और उसमें आप ये कर सकते हैं। तो अब इसकी चेकिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले इसकी कूल्ड चेकिंग हम कर लेते हैं। कूल्ड चेकिंग में ये चीज़ आती है इसमें। सबसे पहले कूल्ड चेकिंग में ये चीज़ देखने वाली होती है कि इसमें आप ये देख लें कि चीज़ें कोई शॉर्ट तो नहीं, लेकिन शॉर्ट है। उसके बाद मीटर टेस्टिंग जो होती है, ये चीज़ होती है, इसको आप किस तरह चेक करना है ये भी मैं आपके सामने कर लेता हूँ टेस्टिंग इसकी। सबसे पहले हम चेकिंग इसकी करेंगे कि इसमें ये देखें कि इसको लगाएंगे मीटर को बजर मोड पे, जैसे ये लगा हुआ है, ये देखें आप। इसका सबसे पहले ये चीज़ चेक करेंगे कि ये 15 वोल्टेज जो है यहाँ से चेक करेंगे, लेके शॉर्ट तो नहीं हुए, लेकिन ये शॉर्ट नहीं है। इसके बाद हम इसका आईपीएम चेक करेंगे कि आईपीएम शॉर्ट तो नहीं है इसका। हो सकता है कि आईपीएम शॉर्ट हो गया हो। ये देख सकते हैं यहाँ पे, ये मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ, ये देखें पॉजिटिव यू वी और डब्ल्यू, आईपीएम इसका ठीक है। इसका शॉर्ट की डायोड यहाँ पे चेक होगा, यहाँ से ये इसका एमीटर होता है, ये कलेक्टर और ये गेट है। गेट से भी चेक करें, शॉर्ट नहीं है, नहीं है इसका। ये उसके बाद ये वाला लगा होता है ब्रिज, ये चेक कर सकते हैं आप कि ब्रिज को चेकिंग का तरीका ये होता है। ये यहाँ पे जो कट का निशान लगा हुआ है, यहाँ पे पॉजिटिव आउट होता है, लेकिन हम यहाँ पे नेगेटिव पर आप रखेंगे इसके। तो इसको रखने के बाद यहाँ पे हम चेक करते हैं इसको, ये देखें यहाँ पे और यहाँ पे ये ठीक है।
और ब्रिज भी एक दफ़ा फिर मैं चेक कर देता हूँ। ये देखें यहाँ पे पॉजिटिव है, यहाँ पे हम नेगेटिव रखेंगे और यहाँ पे हमें रीडिंग डायोड रीडिंग एक सेम मिलनी चाहिए। तो ये ठीक मिल रही हमें, ये ठीक है। इसकी भी हमें यहाँ पे रीडिंग आनी चाहिए थी, ये भी ठीक है। सारी डायोड रीडिंग ठीक आ रही है। तो इसको अब मसला क्या हुआ, मसला इसको फिर एक दफ़ा चेक करना पड़ेगा। इसको लगाएंगे हम वोल्टेज लगा के देख लेते हैं, इसको मजीद चेकिंग कर लेते हैं इसकी। तो वोल्टेज लगाने के लिए यहाँ पे हमको देना पड़ेगा इसको, ये देखें इसमें वोल्टेज। तो यहाँ पे रिएक्टर हमें इस पे इंस्टॉल करना पड़ेगा। ये मैंने रिएक्टर लगा दिया है। रिएक्टर की जो वायर होती है इसमें उल्टी सीधी साइड कौन नहीं होती, जैसे मर्जी आप लगा सकते हैं, इसमें कोई भी इशू नहीं है। तो यहाँ पे ये लगा दिया। इसके बाद हम इसको करेंगे अब बाकी इसका काम। तो बाकी जो काम है ये इस तरह होगा कि यहाँ पे इसके N और यहाँ पे L दो इस पे हम लगाएंगे इस पे। ये देखें यहाँ पे N है, ये वाला N है और ये वाला हमारा है L, ठीक है। ये दोनों हमने इस पे इंस्टॉल कर दिए हैं, ये दोनों इंस्टॉल हो गए हैं इसके। तो अब हम इसको चला के देखते हैं कि इसमें ये लाइटें जो हैं ये इसकी ऑन होती हैं नहीं, या इसका ये जो है SMP सप्लाई ठीक है या नहीं। उसको चेकिंग करने के साथ जब चीज़ ऐसी मसला मसाइल आता है तो इसको पहले सबसे पहले हम लगाएंगे। ये देखें 20 वोल्टेज पे, ये 20 वोल्टेज पे मैं इसको एडजस्ट कर देता हूँ। तो आपको उम्मीद है कि नज़र आ रहा होगा। तो सबसे पहले हम इसको यहाँ पे, आपने यहाँ पे लगाना जिसको ज़रा, अभी ये एक मिनट ज़रा मैं बताता हूँ आपको। ये देखें ये 100% आपने इसको कन्फर्म लगाना है। दूसरे बंदे को इसलिए मैंने तकलीफ दी है कि बादों का ये करंट आके शॉर्टेज की वजह से फौरन बंद हो जाता है, तो हमें पता चल जाए कि हमारा SMP सप्लाई काम कर रही है कि नहीं। लगाएं जी। ये देखें 15 वोल्ट इस पे आए, बंद कर उठा दें। और ये देखिए एक आवाज आ रही थी जैसे कोई चीज लीकेज हो रही है, प्रेशर निकल रहा है, लेकिन ये हाई वोल्टेज जो है इसकी वजह से यहाँ पे बन रहे हैं, स्पाइक आ रही है उसकी। तो अब इसमें चेकिंग करनी पड़ेगी हमें इसका मैक्रो प्रोसेसर की चेकिंग हम अभी कर लेते हैं। तो यहाँ पे रख के तो इसको करेंगे पहले डिस्चार्ज, ताकि हो गया जी। इसको डिस्चार्ज करके हम यहाँ पे चेकिंग इसकी, क्योंकि लाइटिंग इसकी नहीं रोशन हुई तो ना ही मसला इसमें ऐसा हुआ है, तो इसकी अब चेकिंग करना ज़रूरी हो गई हमने। ये भाई देखें ये जो है ये शॉर्ट है। उसके बाद यहाँ से हम इसको ये पिन की, तो यहाँ पे हमें कितनी रीडिंग आ रही जी, 12 के तकरीबन 12.5, ठीक है जी, आ गई है। लेकिन ये गलत है, इसकी रीडिंग आनी चाहिए थी हमें 24 के। तो ये ख़राब हो गया है, ये मैक्रो प्रोसेसर इसका है ख़राब, ठीक है, ये आपने देख लिया। तो ये ख़राब है, तो इसको अब हम फ़ायदा नहीं इसको रिपेयर करने का, इसको कोई फ़ायदा नहीं, इसको हम करें रिपेयर। बाकी अगर किसी ने ट्रेनिंग लेनी हो, काम सीखना, तो मुझसे रब्ता कर सकता है। ये नंबर आपके सामने मेरा, अगर कोर्स लेना हो तब फ्री ऑफ कॉस्ट कोर्स है भाई। शुक्रिया जी वीडियो देखने का, आपका बहुत शुक्रिया। अगर किसी को मजीद रब्ता करना हो, ये नंबर है मेरा। तो उम्मीद है कि काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। कोशिश मेरी होती है कि आपको कुछ ना कुछ वीडियो के हवाले से कुछ ना कुछ मुहैया करें, कुछ ना कुछ दें, अपना तजर्बा दे दें, ताकि आप खुद काम कर सकें। तो इसके साथ ही जी खुदा हाफिज। ये जो वीडियो आज मैं बना रहा हूँ ये पीसीबी की वीडियो है, जो पीसीबी क्लास है रिपेयरिंग की। हमने एक कोर्स तैयार किया आपके लिए, जो मेरे भाई फ्रिज एसी का काम करते हैं उनके लिए बड़े मसले मसाइल इसमें होते हैं। जब भी कोई एरर आ जाए, E5, E7, F1 कोई भी एरर आ जाता है, तो उनके लिए ये बड़े मसले मसाइल आ जाते हैं कि भाई इसको कैसे हल करना है, इसको किस तरीके से करना है। तो मैंने इसके पूरा एक डिटेल कोर्स आपके लिए बनाया है। जैसे कि हम प्रोफेशनल तरीके से यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो यहाँ पे ये देखेंगे हमारे पास हर तरह का पार्ट्स अवेल होता है, सब कुछ होता है। और जो बंदे हमसे आगे काम करते हैं, मिसाल के तौर पर कोई भी मसला मसाइल हो, तो हम यहाँ पे ये उसको ये पूरा हम डायग्राम भी हमारे पास हर तरह के होते हैं। तो हम बताते हैं कि कोई एरर है तो इस आईसी में है, फॉल्ट इसमें है, इसमें है, या ये जो पिन आ रही है यहाँ पे जाके कितने वोल्टेज कहाँ पे क्या होगा, क्या हो जाए, तो क्या मसले मसाइल आएंगे इसमें। तो आपके लिए थोड़ा सा मसला हो जाए, मिसाल को सेंसर खराब हो जाता है, आपको ये नहीं पता है कि ये सेंसर कौन सा है, इसमें किस तरीके से काम कर रहा है, ये पीटीसी है, एनटीसी है, ये किसका फंक्शनल क्या है, ये पूरा मैं आपको बताऊंगा कि इसमें किस तरीका से ये काम करेगा, ये कैसे काम करेगा, इसको चेक कैसे करना है, लगाना कैसे है,
इसकी टेम्परेचर कैसे चेक करनी है आपने, क्या है सारा। बाकी ये स्टूडेंट हमारे बैठे ये काम कर रहे हैं, हमारे जो पूरे डिटेल के साथ काम करते हैं हमें यहाँ पे, क्योंकि इनके पास डायग्राम होते हैं सारे मुकम्मल। तो इसलिए ये हमने कोर्स तैयार किया मैंने, ताकि आप एक एक छोटे छोटे काम के लिए भागते हैं तो आपको वही वहां पे ये पूरी अवेयरनेस मिल जाए, ताकि आप वहां बैठ के आप काम कर सके, वहीं बैठ के आप पूरा काम करें, ताकि आपको ये पता हो कि ये जो काम है ये किस तरीके से है। कोई एरर मिसाल के तौर पर F1 एरर आ गया, ये देखिए F1 है, F1 का हम आपको बताएंगे कि F1 एरर है जो इसका है, E5 है, यहां से आया, ये चीज यहां से आई, यहाँ पे वोल्टेज चेक आपने कैसे करनी है, किस तरीका से क्या करना है। और जो जिस बंदे ने भी ये कोर्स लेना हो मुझसे, तो वो भाई ये देखें फ्री है, पैसे नहीं है, इस नंबर पे राब्ता करें मुझसे, लेकिन व्हाट्सएप पे राब्ता नहीं करना मुझसे, कोई कॉल नहीं, कोई मैसेज इस पे राब्ता करे तो मैं आपको व्हाट्सएप पे इसका लिंक सेंड कर दूंगा, जो आपके लिए फायदेमंद होगा। शुक्रिया जी वीडियो देखने का, आप तावन करें। खुदा हाफिज।